तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अमेजिंग प्लेस है। वाओ, ये तो यहाँ पे भी देवदार के प्यारे प्यारे पेड़ ही है। और ये देखिए फॉरेस्ट द्वारा इस तरह से कुछ बारिश के होने से तो जैसे इन प्यारे प्यारे फूलों में फिर से जान आ जाती है और प्रकृति जो है रही है। और मेरा इस साइड सबसे बड़ा रीज़न है आने का सामने का व्यू फ्रेंड्स। आज जो है बारिश के होने से तो जैसे इन प्यारे प्यारे फूलों में फिर से जान आ जाती है और प्रकृति जो है एकदम बहुत ही प्यारी सी बिल्कुल फ्रेश लगती है। और साथ ही साथ गर्मी से भी थोड़ी राहत हो जाती है और वेदर जो है पहाड़ों का बहुत ही प्यारा सा हो जाता है। तो नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम है वरुण शर्मा। मैं हूँ हिमाचल प्रदेश शिमला की रियासत घूम से। स्वागत है आपका मेरे ब्लॉग में। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का ब्लॉग। और आज के ब्लॉग की शुरुआत हुई है दिन के 2 बजे और अभी मैं आया हुआ हूँ घूमने। ऐसे नेचर पॉइंट पे ये देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी सुंदर सा व्यू रहता है यहाँ से भी। और ये रोड जाता है नीचे मार्केट। से तो आफ्टरनून टाइम है फ्रेंड्स, लेकिन फिर भी माहौल काफ़ी अच्छा बना हुआ है। पक्षियों के चहचहाने से नेचर जो है वो बहुत ही अच्छा लग रहा है। यहाँ से हो जाती है मार्केट की शुरुआत भी। तो गाड़ियों की हॉर्न वगैरह भी अब साथ ही साथ सुनाई दे रही है। और मेरा इस साइड सबसे बड़ा रीज़न है आने का सामने का व्यू फ्रेंड्स। आज जो है बारिश के होने से हिमालयाज़ दिख रहे हैं। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं फ्रेंड्स और फिर से कैप्चर करते हैं। फ्रेंड्स इस महकते हुए पेड़ को भी कवर कर लेते हैं। इसमें देखिए वैसे तो फूल सूखे सूखे से लग रहे हैं, लेकिन इससे बहुत ही प्यारी सी फ्रेगनेंस आ रही है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स अभी मैं पहुंच गया हूं मार्केट में और मार्केट से रहते हैं जी कुछ इस तरह के नज़ारे आसपास के।
तो मार्केट क्रॉस करने के बाद फ्रेंड्स मैं आ गया हूँ कुछ इस तरह से नेचर पॉइंट पे। यहाँ पे भी देवदार के प्यारे प्यारे पेड़ ही है और ये देखिए फॉरेस्ट द्वारा इस तरह से कुछ जंगला बनाया गया है, रेलिंग बनाई गई है। और आगे इधर कहते हैं कि क्रिकेट का मैदान है कोई, तो वहाँ तक चलते हैं फ्रेंड्स। कितना रहता होगा यहाँ से, फिर उसको भी कैप्चर कर लेते हैं आज के व्लॉग में। आफ्टरनून टाइम में फ्रेंड्स, तो जैसे जैसे तो ये देखो धूप में जाता हूँ तो वीडियो क्लियरिटी उतनी अच्छी नहीं आ पाती है। छाया छाया में व्लॉग बनाओ तो वीडियो काफ़ी अच्छी और क्लियर बन रही है फ्रेंड्स। तो कुछ इस तरह का रोड है जी, सोलिंग की हुई है, वैसे तो अच्छा ही है। और आसपास की घाटियाँ बनी है कुछ इस तरह की छोटी छोटी घाटियाँ भी बोल सकते हैं, चरागाह भी बोल सकते हैं। पशु वगैरह भी आते तो होंगे इधर। रास्ते में हमारे को नंदी महाराज मिले तो थे एक फ्रेंड्स। और ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो ऐसे कुछ खोदा हुआ है मिट्टी जैसी, और यहाँ पे बता रहे थे कि जंगली सूअर भी पाए जाते हैं जंगलों में, तो ये जड़ें वगैरह खाने के लिए वो खुदाई करते हैं इस तरह की। मैं दांत को भी गया था फ्रेंड्स एक साल पहले, वो भी इसी तरह से मिलती जुलती सी जगह है हाइट वाली, तो वहाँ पे भी पेड़ के आसपास इसी तरह की खुदाई करी हुई थी। तो वहाँ पे जो वो रीछ होते हैं, भालू होते हैं, वहाँ पे तो भालुओं द्वारा जड़ें निकाली जाती है। और यहाँ पे कहते हैं कि जंगली सूअरों द्वारा इस तरह का एक्टिविटी की जाती है। बाकी पता नहीं फ्रेंड्स, कुछ कह नहीं सकते। तो अभी मैं पहुँच ही गया हूँ फ्रेंड्स उस क्रिकेट वाले पॉइंट पे। ये देखिए वहाँ पे कुछ लोग भी हैं, घूमने आए हुए हैं, शायद टूरिस्ट लग रहे हैं। मुझे तो इस तरह के जंगल वाले पॉइंट बहुत पसंद है फ्रेंड्स, तो इसको भी कैप्चर कर लेते हैं। इस तरह के व्यू पॉइंट से मुझे अपने घर की याद आ जाती है। हमारी तरह भी सेम नेचर वाले जंगल है। जब मैं बचपन में गौ माता के पास आया करता था तो वहाँ पे भी कुछ इस तरह के ही नज़ारे होते थे आसपास के। तो बचपन की यादें ताज़ा हो जाती है फ्रेंड्स जब भी इस तरह के नेचर पॉइंट पे आता हूँ। फ्रेंड्स, मारकंडा का क्रिकेट ग्राउंड में आगे नहीं जाऊंगा, मैं जाऊंगा यहाँ से ऊपर ऊपर, क्योंकि ये बहुत प्यारी सी लग रही है जगह यहाँ पे। तो थोड़ा ऊपर से कैप्चर करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अमेजिंग प्लेस है। वाओ, ये तो स्विट्जरलैंड की तरह लग रहा है। वहाँ पे भी कुछ इस तरह के व्यू होते हैं और ये कुछ लोग आए हुए हैं यहाँ पे घूमने, जो कि लोकल्स ही हैं शायद। पहले तो मैंने सोचा था टूरिस्ट होंगे। वाह, ये जगह इतनी खूबसूरत है फ्रेंड्स, मैं सोच रहा हूँ कहाँ पे बैठूँ, कहाँ पे जाऊँ। ये देखिए, मैं तो यहाँ पे आ गया फ्रेंड्स ऊपर बैठने, क्योंकि नीचे काफ़ी धूप भी लगी है। मैं तो धूप को अवॉइड ही कर रहा हूँ। ये देखिए जी, बहुत प्यारी जगह है फ्रेंड्स, बिल्कुल स्विट्जरलैंड की तरह। मेरा तो फ्रेंड्स दिन बन गया यहाँ पे आके, इतनी सुंदर जगह पे। और साथ ही साथ दांत जगह की यादें भी ताज़ा हो गई, क्योंकि महासू में जो दांत जगह है वो भी इससे बिल्कुल मिलती जुलती है। वहाँ पे भी इसी तरह का नेचर और व्यू पॉइंट्स है, बहुत ही खूबसूरत। तो चलिए फ्रेंड्स, क्लोज करते हैं आज का व्लॉग। होप सो आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा,
शेयर करिएगा। पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फेसबुक पेज पे देख रहे हैं फ्रेंड्स तो फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा। बाकी मैं वरुण शर्मा आपको मिलता हूँ अपने नए व्लॉग में। जय देवभूमि हिमाचल।